So the human skeleton, again you can see over here, just a repetition once again. It is a framework of our bone. We are having 206 bones and cartilages. So bones are very hard matrix because they are having calcium salts present in them. Cartilage are slightly soft. That means they are slightly pliable matrix due to the chondroitin salt. Now I request all of you to take a screenshot of this particular page. To take a screenshot of this particular page. Human skeletal system. So our human skeletal system, as I've discussed yesterday, it has been divided into two parts. The part which is present at the center is called as the axial skeleton. And the one which is seen in blue color, periphery mein jo nazar aa raha hai, that is called as the appendicular skeleton. Axial skeleton mein apne paas kitne bones hai, ye aapko yaad rakhna padenge figures hain, beta. There is no other option. Aapko ye figure yaad karna hoga. So axial skeleton mein there are total 80 bones. And in appendicular skeleton, there are about 126 bones. These 80 bones of axial skeleton is divided into four parts. That is skull, skulm, beech ka jo piche ka hai, jo hamare rid ki haddi hai, usko hum bolte hain vertebral column, jisko backbone bhi kaha jata hai. Sternum, ye jo aage ka hissa hai, ye jo aage ka, usko breast bone bhi kaha jata hai, so that is sternum and the ribs. To ye sara axial skeleton mein aata hai. Appendicular skeleton mein kya aata hai? Apne haath ke bones, jisko hum bones of forelimbs bolte hain. Hamare pair ke bones, jisko hum bones of hind limbs bolte hain. Pectoral girdle, maine aapko kal bataya tha, that means the shoulder bone. And pelvic girdle, matlab ki hip region bone. Now, let us begin with the axial skeleton. Yes? Axial skeleton se start karte hain. Skull se start karte hain. So, skull ke andar, there are total 29 bones. How many bones? 29 bones. Okay. I request all of you to take the screenshot of the page also, as you can see the diagrams over here, because yahan pe labelings acche se diya hai. Aapko samajhna aasan ho jayega. To ye pura hamara skull hai. Skull ke andar 29 bones hai. Cranium bones. Cranium matlab brain box. Brain box matlab cranial bones. There are 8 bones. 8 bones kon kon se hai? Sabse pehla frontal. दो पराइटल होते हैं, मतलब एक इस साइड दिख रहा है, ये वन साइड ऑफ द बॉडी है ना, स्कल है, तो उस साइड भी, दूसरे साइड भी एक और पराइटल बोन होता है. तो दो पराइटल बोन्स होते हैं. वन टेम्पोर टू टेम्पोरल बोन्स, मतलब एक लेफ्ट कान के ऊपर और एक राइट कान के ऊपर, दैट इज टेम्पोरल बोन. एंड वन ऑसिपिटल बोन. ठीक है, क्या बताया मैंने? एक फ्रंटल, दो पराइटल, दो टेम्पोरल, वन ऑसिपिटल. इसके साथ साथ आंखों के पीछे, मतलब टेम्पोरल और आंखों के पीछे वाला जो हिस्सा है, वहां पे भी एक छोटा सा बोन प्रेजेंट है, जिसको हम बोलते हैं स्फिनोइड बोन. एंड इथमोइड बोन विच इज प्रेजेंट इन द ऑर्बिट. ऑर्बिट का मतलब है जहां पे अपना आंख होता है ना, वो जो कैविटी है ना, उसके अंदर भी एक बोन होता है, जिसको हम बोलते हैं इथमोइड बोन. देखो ये व्हाइट कलर में दिखाया गया, दिस इज स्फिनोइड बोन एंड दिस इज द इथमोइड बोन. सो दीज टू बोन्स को लेकर देर आर टोटल 8 क्रेनियल बोन्स. सो आपको ये याद रखना है, मैंने आपको पहले भी कल भी बताया था. इसके अंदर नाम ज्यादा है, बट द ओनली ऑप्शन इज यू हैव टू मग अप. सो क्रेनियल, देर आर 8 बोन्स, वन फ्रंटल, टू पराइटल, two temporal, one occipital, one sphenoid and one ethmoid. तो ये हो गया cranium के bones, cranial bones. अब हम आते हैं facial bones, मतलब face के bones. तो हमारे face पे there are total 14 bones present, 14 bones. सबसे पहला आता है nasal bone. Nasal bone मतलब नाक के अंदर, हमारे नाक के अंदर की जो हड्डी है,
हाँ तो देर आर टू बोन्स ओवर हियर, तो दे आर टू नेजल बोन्स. नेजल का मतलब होता है नोज का बोन. मैग्जिले इज द अपर जॉ, अपर जॉ ऊपर का जबड़ा का बोन. मैग्जिले टू बोन्स. टू बोन्स कैसे मैग्जिले होगा, हमको बीच में से लाइन अगर हम ड्रॉ करेंगे ऐसे इधर, तो राइट साइड में मैग्जिले, लेफ्ट साइड का मैग्जिले, समझा. फिर आता है जाइगोमैटिक बोन. जाइगोमैटिक बोन मतलब क्या होता है, चिक बोन. हमारा जो चिक्स है ना, चिक्स चौबी चिक्स वाला, तो वो चिक्स बोन्स इज द जाइगोमैटिक बोन्स. हमारे आईज में लैक्राइमल बोन होता है, लैक्राइमल बोन. तो देर आर टू आईज, टू लैक्राइमल बोन्स. पैलेंटाइन, पैलेंटाइन का मतलब क्या होता है बेटा, आप टंग को ऊपर करो, टंग को ऊपर करने के बाद जहां पे लग रहा है ना ऊपर, ऊपर मैग्जिले के ऊपर जहां पे लग रहा है उसको हम पैलेट बोलते हैं, पैलेट. तो पैलेट में भी अगर हम बीच में लाइन ड्रॉ करेंगे तो लेफ्ट साइड पैलेट एंड राइट साइड पैलेट, तो दो पैलेंटाइन बोन होता है. इन्फीरियर नेजल्स, अभी यहां से नहीं दिखेगा, इन्फीरियर मतलब अंदर का नाक का बोन, अंदर के नाक का बोन दो. मैंडिबल एक ही होता है. एंड वोमर, अभी वोमर भी यू कांट सी ओवर हियर, वोमर भी अंदर के साइड का बोन होता है. सो ऐसे हमारे पास 14 फेशियल बोन्स हैं. नेक्स्ट इज द हाइयोइड बोन. हाँ प्लीज टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ दिस पर्टिकुलर पेज, बिकॉज है ना हाइयोइड बोन का बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन रहता है. सो हाइयोइड बोन कहाँ पर है, जहां पर अपना टंग, टंग खत्म होता है ना अपना, जहां पर पीछे, जहां पे लास्ट में हमारा टंग फिनिश मतलब हो रहा है, खत्म हो रहा है, वहां पे ही हाइयोइड बोन होता है. इसको टंग बोन भी कहा जाता है. सो एक हाइयोइड बोन है, कौन से शेप का है आप डायग्राम में भी देख सकते हो. इट इज यू शेप, found at the floor of our buccal cavity. फिर आते हैं हमारे कान के बोन. हमारे कान में तीन टाइप के बोन्स है, जिसको हम मिस करके बोलते हैं, MIS, मिस. मैलियस, इनकस, स्टेप. मैलियस, इनकस, स्टेप, मिस कहा जाता है. तो एक कान में तीन बोन, फिर दूसरे कान में तीन बोन, तो ऐसे मिला के छह बोन्स. Is that clear? सबको स्कल समझ में आ गया? 29 bones of skull. Yes. Now, अभी हम articulation देखते हैं. Now you can see this figure. हाँ, the skull articulates with the first vertebrae. यहाँ के बाद, skull के बाद हमारा रीढ़ की हड्डी पीछे से शुरू हो रही है. तो रीढ़ के हड्डी का, वर्टिब्रल कॉलम का जो फर्स्ट वर्टिब्रे होता है उसको बोला जाता है एटलास वर्टिब्रे. क्या कहा जाता है, एटलास वर्टिब्रे, द फर्स्ट वर्टिब्रे. 33 वर्टिब्रल कॉलम, 33 रिंग लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं हमारे वर्टिब्रल कॉलम में. पर जो सबसे पहला है, जो हमारे स्कल के नीचे है जो सबसे पहला है, उसको बोला जाता है एटलास वर्टिब्रे. अब जो हमारा एटलास वर्टिब्रे है ना, वो जुड़ा है हमारे क्रेनियम से विद द हेल्प ऑफ टू ऑसिपिटल कॉन्डाइल्स. अब ये ऑसिपिटल कॉन्डाइल्स क्या होते हैं, तो यू कैन सी ओवर हियर, एक फ्लैट स्ट्रक्चर है. कॉन्डाइल्स का मतलब हमेशा याद रखो बेटा, कॉन्डाइल्स का मतलब है फ्लैट स्ट्रक्चर्स, ठीक है. तो ऑसिपिटल ये वाला हिस्सा अभी हमने पढ़ा था, देखो ये वाला हिस्से को हम क्या बोलते थे, ऑसिपिटल बोन बोलते थे. तो ऑसिपिटल के यहाँ पे एक पतला सा फ्लैट स्ट्रक्चर है, मतलब ऐसा उठा हुआ स्ट्रक्चर प्रेजेंट है. यू कैन सी ओवर हियर, आई एम मूविंग द कर्सर. ऑसिपिटल बोन के यहाँ पे ये एक उठा हुआ स्ट्रक्चर है, जिसको हम क्या बोलेंगे, ऑसिपिटल कॉन्डाइल. तो क्योंकि दो ऑसिपिटल कॉन्डाइल है, तो इसके लिए हम क्या बोलेंगे, डाइकोंडिलिक स्कल. डाइकोंडिलिक स्कल, एक इस साइड होता है और एक उस साइड होता है. अब ये आपको साइड व्यू दिखाया जा रहा है ना स्कल का. सो दैट इज कॉल्ड एज अ, क्योंकि दो ऑसिपिटल कॉन्डाइल्स है इसलिए डाइकोंडाइलिक स्कल. दिस कैन बी आस्क्ड इन द एग्जाम, ठीक है. व्हाई आवर स्कल इज डाइकोंडिलिक. हाँ,
तो रीजन क्या है? बिकॉज इन अवर स्कल देर आर टू ऑसिपिटल कॉन्डाइल्स फॉर द आर्टिकुलेशन ऑफ द फर्स्ट वर्टिब्रे, हाँ, देयरफॉर इट इज कॉल्ड एज अ डायकोंडिलिक स्कल. इज दैट क्लियर? चलो अब थोड़ा डायग्राम पे आते हैं वापस. तो ये अभी हमने पढ़ा, दिस इज द क्रेनियम. ये हमारा आई का सॉकेट है जिसको ऑर्बिट कहा जाता है. ये जो आंख का होल है ना, इसको ऑर्बिट कहा जाता है. ये नाक में का नेजल कैविटी है, सराउंडेड बाय द बोन्स टू विच द नेजल कार्टिलेज आर अटैच, विच गिव्स अ शेप टू अवर नोज. दिस इज द अपर जॉ. अपर जॉ दो हड्डियों से बना है. अगर हम बीच में लाइन ड्रॉ करेंगे ना बेटा, तो एक इस साइड और एक इस साइड, तो दो मैक्सिले से बना है. जबकि लोअर जॉ एक ही हड्डी से बना है, लोअर जॉ. ठीक है, अब यहाँ पे आपको अलग अलग करके दिखाया गया है जिससे कि आपको समझ में आएगा. देखो अभी मैंने अभी आपको बताया ना, अपर जॉ देखो ऐसा है. अपर जॉ ऐसे दो हिस्सों में डिवाइडेड है, एक इस साइड और एक इस साइड. जबकि लोअर जॉ एक पूरा है, एक सिंगल है. सिर्फ अपर जॉ दो पार्ट में डिवाइडेड है. ठीक है, तो जब हम बोन्स को अलग करते हैं तो कुछ ऐसा नजर आता है. नेजल बोन्स आप देख सकते हो, दिस आर द नेजल बोन्स. दीज आर द चिक बोन्स. चिक बोन्स, चिक बोन्स को अभी हमने क्या बोला था बेटा? कोई बता सकता है मुझे क्या बोलते हैं चिक बोन्स को? चिक बोन्स को अभी मैंने क्या बताया था, क्या बोला जाता है? फास्ट जल्दी बताओ. फ्लेक्सिबल बोन. नहीं बेटा, चिक बोन्स का नाम क्या है? फ्लेक्सिबल तो मतलब होता है जाइगोमैटिक बोन. जाइगोमैटिक बोन, यस. देखो ये वापस डायग्राम. जाइगोमैटिक बोन. जाइगोमैटिक बोन मतलब कि चिक बोन्स. वेरी गुड. ठीक है, तो यहाँ पे भी आप अलग से देख सकते हो, दिस पार्ट इज द चिक बोन्स. ठीक है, नाउ दिस आर आवर वर्टिब्रल कॉलम, हमारी रीढ़ की हड्डी, वर्टिब्रल कॉलम. So, the vertebral column is formed of 26 vertebrae. 26 vertebrae. They are, जो ऊपर वाला है, जो ब्रेन के नीचे, देखो आपको समझ में आ रहा है, ये वाला ब्रेन है. यहाँ ये आदमी कैसे खड़ा है, ऐसे साइड व्यू है उस आदमी का. ये उसका फेस है, ये उसका फेस है, ये उसका चेस्ट रीजन है, ये उसका एब्डोमेन रीजन है, और ये उसका पेल्विक रीजन है. तो अभी आपको इमेजिन करने में आसान होगा. तो जो जो क्रेनियम के नीचे होता है, जो नेक रीजन में जो वर्टिब्रे होता है, उसको हम बोलते हैं सर्वाइकल वर्टिब्रे. सर्वाइकल वर्टिब्रे इज प्रेजेंट इन द नेक रीजन. नेक रीजन. फिर सर्वाइकल वर्टिब्रे के बाद आता है थोरैसिक वर्टिब्रे. थोरैसिक वर्टिब्रे इज प्रेजेंट इन अवर चेस्ट रीजन. हमारे चेस्ट रीजन में प्रेजेंट है. Then comes the lumbar vertebrae. Lumbar vertebrae is present in the abdomen region. Then comes the sacral vertebrae. Sacral vertebrae is present in our pelvic region. And the last one is the coccyx vertebrae, या फिर coccygeal vertebrae, which is a tailbone. Tailbone. Tailbone या हमारे केस में vestigial है, which shows that we are evolved from monkeys. ठीक है, तो वापस देखो सर, एक मिनट ना, सॉरी. सर्वाइकल वर्टिब्रे कितने होते हैं? 7. ये आपको सीक्वेंस में ही पढ़ना है. फर्स्ट 7 वर्टिब्रे इज कॉल्ड एज अ सर्वाइकल वर्टिब्रे. नेक्स्ट 12 वर्टिब्रे आर कॉल्ड एज दी थोरैसिक वर्टिब्रे. नेक्स्ट इज दी लंबर वर्टिब्रे, 5 इन नंबर. तो कितने हो गए? 12 + 7 + 5 कितना होता है? 12 + 7 + 5 कितना होता है बेटा? 24. अच्छा, ये सैक्रल वर्टिब्रे एक बताया है, हाँ, और कॉकिक्स भी एक बताया, तो 26 हो रहा है. बट आई एम टेलिंग यू, ये जो सैक्रल वर्टिब्रे है वो 5 वर्टिब्रे से बना होता है. तो अगर हम इसको 5 पकड़ेंगे, और कॉकिक्स जो है वो 4 अलग अलग बोन से बना होता है, तो इसको अगर 5 और 4 अगर हम करेंगे तो टोटल 33 वर्टिब्रेज होंगे. बट फ्यूज्ड होने के बाद वो 26 वर्टिब्रे हो गए. समझ में आया मैंने क्या बोला? एक्चुअली में कितने हैं? 33 हैं. बट फ्यूज होने के बाद, क्योंकि ये 5 बोन फ्यूज होके एक बन गया,
क्योंकि ये चार बोन फ्यूज होके एक बन गया, इसके लिए 26 वर्टिब्रे। नाउ दिस इज सर्वाइकल, दिस इज थोरैसिक, दिस इज लंबर एंड सैक्रम। अब ये जो सर्वाइकल में 7 वर्टिब्रेज है, देयर आर 7 वर्टिब्रेज इन द सर्वाइकल, 7 में से जो फर्स्ट वाला है उसका नाम क्या है, एटलास वर्टिब्रे। जो सेकंड वाला है उसका नाम है एक्सिस। अभी आप मुझे बोलोगे इसका नाम भी अलग अलग पढ़ना है क्या, तो ऐसा नहीं है। सिर्फ सर्वाइकल का फर्स्ट 2 वर्टिब्रे है ना, वो दिखने में अलग है, इसके लिए उसको नाम अलग अलग दिया गया है। फिर बाकी के सिर्फ 2 छोड़ दिए तो बचते कितने हैं, 5, है ना। 5 + 2 = 7, तो 7 सर्वाइकल वर्टिब्रेज हैं, तो बाकी के 5 एक जैसे दिखते हैं। थोरैसिक के 12 सब एक जैसे दिखते हैं, लंबर के 5 एक जैसे दिखते हैं। समझ में आ गया मैं क्या बोल रही हूँ? यस, सिर्फ सर्वाइकल का फर्स्ट और सेकेंड जो वर्टिब्रे वो अलग दिखता है, इसलिए आपको उसको अलग नाम से पढ़ना है, ठीक है। अब वर्टिब्रे कॉलम पढ़ने के पहले लेट अस सी की एक टिपिकल वर्टिब्रे कैसा दिखता है, क्या क्या चीजें होती है। तो प्लीज ये वाला अगर आप पॉइंट अच्छे से पढ़ लोगे ना, तो बाकी आप खुद से मुझे बता पाओगे। तो कोई भी ये एक वर्टिब्रे कॉलम है, लेट अस सी दिस इज वन वर्टिब्रल कॉलम। एक वर्टिब्रे कॉलम के अंदर जो बीच में जो होल होता है, हाँ, जो हॉलो पोर्शन होता है, जो होल होता है, उसको क्या बोलते हैं, न्यूरल कैनाल। क्या कहते हैं? जिसमें से स्पाइनल कॉर्ड जाता है, ये होल में से स्पाइनल कॉर्ड पास होता है, ठीक है। नेक्स्ट, और क्या आपको नजर आ रहा है? द प्रोसेस विच इज कमिंग आउट आउटसाइड, जो प्रोसेस बाहर की तरफ आ रहा है उसको बोला जाता है स्पाइनस प्रोसेस फॉर द अटैचमेंट ऑफ द मसल, मसल्स के अटैचमेंट के लिए स्पाइनस प्रोसेस, ठीक है। अगेन 2 कैविटी आपको नजर आ रही है, 2 होल और छोटे छोटे 2 होल नजर आ रहे हैं, तो ये होल किस लिए है? यस, ये होल किस लिए है? फॉर दी ब्लड वेसल्स, ब्लड वेसल्स को पास होने के लिए। ये जो बीच का हिस्सा होता है वर्टिब्रल कॉलम का, उसको बोला जाता है बॉडी, और ये वाला जो फ्लैट स्ट्रक्चर है इसको बोला जाता है फैसेट्स, फैसेट्स जिसके ऊपर दूसरा वर्टिब्रे बैठ पाता है। यस, अभी अगर आपने बचपन में ब्लॉक्स खेला होगा, है ना, ब्लॉक्स वगैरह खेला होगा, तो आपको पता है कि एक ब्लॉक्स में एक उठा हुआ स्ट्रक्चर होता है और ऊपर वाले ब्लॉक्स में एक हॉलो स्ट्रक्चर रहता है ताकि वो उसके ऊपर आसानी से बैठ सके। वैसे ही कुछ हमारा वर्टिब्रल कॉलम भी है कि यहाँ पे फ्लैट स्ट्रक्चर है क्योंकि दूसरा वाला वर्टिब्रे में कुछ उठा हुआ स्ट्रक्चर रहेगा ताकि वो आसानी से एक दूसरे के ऊपर बैठ सके, ठीक है। समझ में आया सबको मैं क्या बोल रही हूँ? तो कोई भी वर्टिब्रल कॉलम में एक बीच में होल होता है जहां से अपना स्पाइनल कॉर्ड जाता है, फिर ऐसे उठे हुए स्ट्रक्चर होते हैं जिसको स्पाइनस प्रोसेस बोला जाता है, या फिर न्यूरल स्पाइन भी कहा जा सकता है, न्यूरल स्पाइन, जिसके ऊपर आप आ रहे हैं मसल्स अटैच होते हैं। देन और छोटे छोटे होल भी हमें नजर आते हैं जहां से ब्लड सप्लाई दिया जाता है। ये जो फ्लैट स्ट्रक्चर, इसको बॉडी या फिर सेंट्रम भी कहा जाता है, सेंट्रम भी कहा जाता है इसको। नेक्स्ट, दिस आर द फैसेट फॉर द आर्टिकुलेशन, मींस उसके ऊपर दूसरा वर्टिब्रे आकर आसानी से बैठ सके, ठीक है। सो लेट अस कम बैक टू द सर्वाइकल वंस अगेन। सो नंबर ऑफ सर्वाइकल वर्टिब्रे आर 7 इन ऑलमोस्ट ऑल मैमल्स, जितने भी मैमल्स है उनके पास, सबके पास 7 सर्वाइकल वर्टिब्रे ही होता है, ठीक है। मैमल्स में कौन कौन आता है? कैट है, डॉग है, एलिफेंट है, मतलब सारे मैमल्स में 7 सर्वाइकल वर्टिब्रे होता है। वर्टिब्रल कॉलम का काम क्या है? ये हमारे स्पाइनल कॉर्ड को प्रोटेक्ट करता है, उसको सपोर्ट करता है, the head and serves as a point of attachment for the ribs and the musculature of the back, है ना।
हमारा रिब्स पीछे से वर्टिब्रल कॉलम को अटैच्ड है, तो वो अटैचमेंट भी करता है रिब्स को. इज दैट क्लियर? एनीबडी इज हैविंग एनी डाउट? एनीवन? यस और नो? यस चिल्ड्रन, एनीबडी इज हैविंग एनी डाउट? नो मैम. नो. Now, let us talk about the sternum bone, which is called as a breast bone. Sternum is the breast bone, जो बीच में present होता है. It includes flat bone, which is present on the midline ventral side of the thoracic region. अब ये जो sternum bone है हमारा, वो तीन हिस्सों में divided है. Manubrium, body and xiphoid process. Manubrium is the upper bone to which the first and second ribs attach. यहाँ पे पहला rib attach होगा और यहाँ पे second rib attach होगा. ये जो body है, body के अंदर आपको ऐसे notches नजर आएंगे. देखो ऐसे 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 notches नजर आ रहे हैं. तो notches क्यों present है? जिसके ऊपर ribs attach होते हैं. इसी के ऊपर यहाँ से ribs attach होगा, यहाँ से ribs attach होगा. और ये लास्ट वाला क्या है? दिस इज द ज़िफोइड प्रोसेस. ठीक है? इज इट क्लियर? जस्ट अ सेकेंड, जस्ट अ सेकेंड बेटा, आई एम कमिंग टू मिनट्स. Okay, so this is what is about the sternum or the breast bone. Okay, so this is how is the attachment. In case of the ribs, there are 12 pairs of ribs we are having. We are having three types of ribs: true ribs, false ribs, and the floating ribs. True ribs, false ribs, and the floating ribs. True ribs are the first seven ribs are called as the true ribs. जो first seven है ना, उसको हम बोलते हैं true ribs. क्यों इसको true ribs बोला जाता है? क्योंकि आप देख सकते हो diagram में, they are directly attached to the sternum bone. ये sternum bone है हमारा, अभी हमने पढ़ा sternum bone. क्योंकि ये directly attached है sternum bone से, therefore they are called as the true ribs. Next, false rib. False rib is 8, 9 and 10th pair is called as the false rib. क्यों इसको false बोला जा रहा है? Because they are indirectly attached to the sternum bone. They are indirectly attached to the sternum bone. जबकि जो 11th और 12th वाला है, आप देख सकते हो कि 11th और 12th वाला सिर्फ पीछे से जुड़ा है, आगे से नहीं जुड़ा है किसी से. आगे से sternum bone से नहीं जुड़ा है, सिर्फ पीछे से हमारे vertebral column से ही जुड़ा है. तो क्योंकि ये सिर्फ पीछे से हमारे वर्टिब्रल कॉलम से जुड़ा है, आगे से नहीं जुड़ा है, आगे से खाली है, इसके लिए इसको फ्लोटिंग रिब्स कहा जाता है. ठीक है? सो रिब्स में थ्री टाइप्स ऑफ रिब्स: ट्रू रिब्स, फर्स्ट सेवन पेयर्स, फॉल्स रिब 8, 9, 10th, एंड 11th and 12th इज कॉल्ड एज अ फ्लोटिंग रिब्स. तो ऐसे कितने हो गए? वी आर हैविंग 12 पेयर्स ऑफ रिब्स. Again, you can see this.
Each ribs has two articulation surface on its dorsal end. दो आर्टिकुलेटिंग सरफेस होते हैं रिब्स के अंदर, हर एक रिब के अंदर एक इससे जुड़ता है और एक वर्टिब्रल कॉलम से जुड़ता है. तो देखो आपको दोनों फोटोज दिखे, सीधा भी और उल्टा भी. ये सीधा साइड है, ये यहाँ पे स्टर्नम बोन है और ये पीछे का साइड है. मतलब ये क्या है, हमारा वर्टिब्रल कॉलम है. तो आपको दोनों का साइड समझ में आने के लिए फ्रंट व्यू एंड बैक व्यू दिया गया है. तो हर एक रिब्स में दो आर्टिकुलेशन पॉइंट होंगे, एक एक स्टर्नम को जुड़ने वाला और एक वर्टिब्रल कॉलम को जुड़ने वाला. तो क्योंकि रिब्स में दो आर्टिकुलेशन सरफेस होते हैं, हाँ, इसके लिए इसको बाइसेफेलिक कहा जाता है. बाइसेफेलिक. ट्रू रिब्स आर अटैच टू द थोरेसिक वर्टिब्रे. जो ट्रू रिब्स हैं, जो आगे फर्स्ट वाले ट्रू रिब्स है, दे आर वेयर दे आर अटैच, दे आर अटैच टू द थोरेसिक वर्टिब्रे. थोरेसिक वर्टिब्रे की मैं बात कर रही हूं. और वेंट्रली तो हमको पता ही स्टर्नम से अटैच्ड है. विद द हेल्प ऑफ विच टाइप ऑफ कार्टिलेज, हाइलीन कार्टिलेज. यू हैव लर्न ऑलरेडी हाइलीन कार्टिलेज इन द एनिमल टिश्यू. ठीक है, तो फर्स्ट सेवन जो रिब्स है, फर्स्ट सेवन रिब्स को हम ट्रू रिब्स बोलते हैं. ये जो ट्रू रिब्स है वो पीछे से हमारे थोरैसिक वर्टिब्रे से जुड़ा है और आगे से हमारे स्टर्नम से जुड़ा है. कौन से कार्टिलेज से जुड़ा है, तो इट इज बीन आर्टिकुलेटेड और कनेक्टेड विद द हेल्प ऑफ द हाइलीन कार्टिलेज. चलो फॉल्स रिब की तरफ चलते. फॉल्स रिब ये वाले हैं, फॉल्स रिब. ठीक है, फॉल्स रिब डू नॉट आर्टिकुलेट डायरेक्टली विद द स्टर्नम. है ना, अभी हमने देखा कि डायरेक्टली आर्टिकुलेटेड नहीं है, इनडायरेक्टली है. But they join the seventh rib with the help of the hyaline cartilage. सब hyaline cartilage से ही जुड़े हैं. तो false rib क्यों बोलते हैं, क्योंकि वो सातवें वाले rib से जुड़े हुए हैं इसके लिए. Next, floating ribs. They are not connected ventrally. Ventral मतलब आगे का side होता है, dorsal मतलब पीछे का side होता है. तो ventral में हमारा sternum है, तो उससे connected ही नहीं है ये दोनों वाले. इसके लिए इसको क्या बोला जाता है, फ्लोटिंग रिब्स कहा जाता है. तो यू कैन सी ओवर हियर, दिस आर द कार्टिलेज. ये ब्लू कलर में क्या दिखाया गया है, ब्लू कलर में हाइलीन कार्टिलेज है ये सब. ये ट्रू रिब्स हैं, हाँ, ये हमारा स्टर्नम बोन है, ये फ्लोटिंग रिब्स है, ये फॉल्स रिब्स है. देखो 8, 9, 10 ये फॉल्स रिब है. तो कैसे अटैच है, सेवेंथ वाले रिब से अटैच्ड है. ये पीछे का साइड है, ये स्पाइनल, ये हमारा स्पाइनल है. स्पाइन मतलब क्या होता है, वर्टिब्रल कॉलम को स्पाइन भी कहा जाता है. तो हाउ इट हैज बीन अटैच, फॉर्मिंग द रिब केज. इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू अबाउट द एक्सियल स्केलेटन. हाँ, मैं एक बार वापस रिवाइज कर रही हूं. आई विल टीच यू फ्रॉम द टेक्स्ट बुक ऑल्सो. ठीक है, पहले आप एक बार इससे एक बार देख लो, सो दैट देयर शुड नॉट बी एनी कंफ्यूजन. सो एक्सियल स्केलेटन में व्हाट वी हैव लर्न, वी हैव लर्न 29 बोन्स ऑफ स्कल. 29 बोन्स ऑफ स्कल में देयर आर 8 बोन्स ऑफ क्रेनियम, 1 फ्रंटल, 2 पैराइटल, 2 टेम्पोरल, 1 ऑसिपिटल, 1 स्फिनॉइड एंड 1 इथमोइड. फेशियल बोन्स में देयर आर 14 बोन्स इन फेशियल बोन्स, 2 नेजल बोन्स, 2 मैक्सिले, 2 zygomatic, 2 lacrimals, 2 palatines, 2 inferior nasals, 1 mandible and 1 vomer. Hyoid bone 1 hai, theek hai, on ear ossicle, ek side 3, dusre side 3, to 6 hai. Phir humne kya padha, we have learned about the jo skull hai, jo vertebral column start hota hai, to first vertebrae ko hum kya bolte hai, atlas vertebrae bolte hai. क्योंकि हमारे स्कल में दो कॉन्डाइल्स प्रेजेंट है, हमारे ऑसिपिटल रीजन में दो कॉन्डाइल्स है, इसलिए हम क्या बोलते हैं, डायकोंडिलिक स्कल बोलते हैं. फिर हमने वर्टिब्रल कॉलम पढ़ा. हमारे पास 26 वर्टिब्रल कॉलम है फ्यूज होने के बाद. तो फर्स्ट 7 सर्वाइकल होते हैं, फिर आता है थोरेसिक 12, 5 लंबर, 5 सैक्रल है, परफ्यूज्ड है,
चार कॉकिक्स फ्यूज्ड है, ओके एग हो गए हैं. देन वी हैव सीन अबाउट द जनरल स्ट्रक्चर ऑफ वर्टिब्रल कॉलम. कोई भी वर्टिब्रल कॉलम में एक बीच में होल होता है जिसको हम बोलते हैं न्यूरल केनाल. ये न्यूरल केनाल में से हमारा स्पाइनल कॉर्ड जाता है. फिर एक स्पाइनस प्रोसेस होते हैं जिसको न्यूरल स्पाइन भी कहा जाता है या फिर स्पाइनस प्रोसेस. प्रोसेस का मतलब होता है आउटग्रोथ. यस, तो न्यूरल स्पाइन भी बोल सकते हैं आप इसको या फिर स्पाइनस प्रोसेस भी बोल सकते हो. ठीक है, ओके. ये जो न्यूरल केनाल है उसको एक और नाम से जाना जाता है, उसको वर्टिब्रल फोरामेन भी बोला जाता है. वर्टिब्रल फोरामेन, बायो में फोरामेन का मतलब होता है होल, तो वर्टिब्रे का होल है इसलिए वर्टिब्रल फोरामेन भी कहा जाता है. न्यूरल केनाल क्योंकि इसके अंदर नर्वस सिस्टम है ना अपना, अपना स्पाइनल कॉर्ड है इसलिए न्यूरल केनाल भी कहा जा रहा है इसको. फिर यहाँ पे भी एक फोरामेन है, होल है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, ट्रांसवर्स फोरामेन. ट्रांसवर्स दोनों साइड में है ना इसलिए ट्रांसवर्स फोरामेन. द बॉडी इज ऑल्सो कॉल्ड एज अ सेंट्रम. देन देर आर फैसेट्स. फैसेट्स मतलब जिससे आर्टिकुलेशन हो पाता है. Then you have seen about the sternum or the breastbone. The breastbone is divided into three region: manubrium, body, and the xiphoid process. उसमें बहुत सारे ऐसे notches हैं जिसके ऊपर हमारा ribs आके articulate होता है. इसको dagger bone भी बोला जाता है. Dagger bone का मतलब क्या होता है पता है? खंजर. पहले के जमाने में ना इसी से इसको खंजर की तरह इस्तेमाल किया जाता था. सो रिब्स हैं, सो 12 पेयर्स ऑफ रिब्स. फर्स्ट फॉर 7 आर कॉल्ड एज अ ट्रू रिब्स. देन 8, 9, 10 दे आर अटैच टू द 7th वन, देयरफॉर दे आर कॉल्ड एज अ फॉल्स रिब. And 11th and 12th, as they are not attached ventral side, say, therefore they are called as a floating ribs. All the ribs are been attached to the sternum with the help of the cartilage. Which cartilage? Hyaline cartilage. हर एक ribs में हाँ surface होता है. एक स्टर्नम से जुड़ने के लिए और दूसरा वर्टिब्रल कॉलम से जुड़ने के लिए. इस क्योंकि दो सरफेस होता है इसलिए हम इसको डाइसेफेलिक कहते हैं. इज दैट वेरी क्लियर टू ऑल ऑफ यू? ओके, आई विल ओपन द टेक्स्ट बुक ऑल्सो, जस्ट अ सेकेंड. आई होप यू ऑल ऑल्सो आर हैविंग द टेक्स्ट बुक. Open your textbook, all of you. What is the page number, beta? Can anybody tell me what is the page number? 201. 201, okay. Can you all see the textbook on the screen? Okay, so just a revision from the textbook. क्या क्या पढ़ा हमने? So we have covered the skull, we have covered the cranium, frontal bone, parietal bone, temporal. Can there you have seen the zygomatic bone, occipital? There are two occipital condyles. ठीक है, स्फिनॉइड बोन दैट आल्सो हैव टू शोन यू. यस,
वन मोर थिंग विच वॉज नॉट देयर इन द पीपीटी इज द सेला टर्सिका. हमारे स्फिनोइड बोन में ना देर इज अ बटरफ्लाई शेप स्ट्रक्चर विच इज कॉल्ड एज अ सेला टर्सिका. और ये सेला टर्सिका के अंदर हमारा पिट्यूटरी ग्लैंड प्रेजेंट होता है. तो ये याद रखना, नेक्स्ट ईयर 12th स्टैंडर्ड में जब आप पिट्यूटरी ग्लैंड के बारे में पढ़ोगे तब यही दो वर्ड्स आएंगे. इट इज प्रेजेंट इन द स्फिनोइड बोन इन अ कैविटी कॉल्ड एज अ सेला टर्सिका. सो अंडरलाइन सेला टर्सिका. देन इथमोइड बोन पढ़ा हमने. यस, नाउ सूचर्स रह गए हैं. सो लेट अस सी द सूचर्स ओवर हियर. ओके, अगर आप छोटे बच्चे को अगर आपने बहुत छोटे बच्चों को देखा होगा तो यू मस्ट हैव सीन दैट यहाँ पे zigzag लाइंस होता है. ये जो हमारा पूरा क्रेनियम है ना, क्रेनियम के अंदर सूचर्स प्रेजेंट होते हैं. zigzag लाइंस आर कॉल्ड एज अ सूचर्स. ठीक है, तो सूचर्स आर इमोएबल जॉइंट. इमोएबल जॉइंट, ठीक है, दे आर प्रेजेंट इन द स्कल. तो देर आर फोर प्रोमिनेंट सूचर्स. तो ये आपको लिखना भी है. कोरोनल सूचर, कोरोनल सूचर, कोरोनल सूचर इज दिस ए वाला. ए वाला इज द कोरोनल सूचर. ये कहां पर प्रेजेंट है ए वाला? इट इज प्रेजेंट बिटवीन द फ्रंटल. ये वाला कौन सा है? फ्रंटल है. और बी वाला कौन सा है? पराइटल है. समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रही हूँ? ए इज अ फ्रंटल. आपको चाहिए तो आप अपने टेक्स्ट बुक में लिख लो. ये जो ए है दिस इज फ्रंटल बोन. बी जो है, ये दो है ना, तो ये कौन सा है? पराइटल बोन. ये डी भी दो है, दैट इज टेम्पोरल. एंड सी इज ऑसिपिटल. लिखा आपने? ए इज फ्रंटल बोन, बी इज पराइटल. दो बी है ना, इधर भी है इधर भी है, तो ये दोनों पराइटल है. ये आप कहां से देख रहे हो? अगर आपने ऊपर से देखा है, ऊपर फ्रॉम टॉप व्यू है ये. डी इज टेम्पोरल एंड सी इज ऑसिपिटल. तो देखो ए एंड बी के बीच में, मतलब फ्रंटल एंड पराइटल के बीच में आपको zigzag लाइंस दिख रहे हैं, तो दीज आर कॉल्ड एज अ कोरोनल सूचर. कोरोनल सूचर. दोनों बी के बीच में, दोनों बी के बीच में, ये वाला बी है और ये वाला भी बी है, दोनों बी के बीच में zigzag लाइंस दिख रहे हैं, तो दिस इज कॉल्ड एज अ सर्जाइटल सूचर. सर्जाइटल सूचर which is joining the two parietal bones. Next, आपको नजर आ रहा है ये वाला पार्ट जो B और C के बीच में, जो B और C के बीच में है. This is called as a lambdoidal suture. Lambdoidal suture, which is joining the parietal bone with the occipital bone. और ये जो है, ये वाला जो है, दिस इज कॉल्ड एज अ लैटरल सूचर विच कैन ऑल्सो बी कॉल्ड एज अ स्क्वैमोज सूचर विच इज जॉइनिंग द टेम्पोरल विद द डी और बी के जो बीच में है. टेम्पोरल विद द पराइटल बोन. इज दैट वेरी क्लियर टू ऑल ऑफ यू? सबने मार्किंग कर लिया अच्छे से? तो ये सूचर्स भी लिखना आपको जरूरी है. स्कल के अंदर हमारे पास चार सूचर्स है. Coronal suture, which is present, which is joining the frontal and the parietal. Sergital suture, which is joining the two parietal. Lambdoidal suture, which is joining the parietal with the occipital. And the lateral suture or the squamous suture, which is joining the parietal with the temporal on the lateral side. Is that very clear to all of you? सबने labeling किया? Yes or no? Yes. Very good. अच्छा, देखो, now you can see this. अगर आपके घर में छोटा बच्चा है, have you ever thought, आपने कभी उसके सर के ऊपर ये वाले हिस्से में कभी touch करके देखा है? जिसको normally term में तालू बोला जाता है या ताड़ू बोला जाता है, ठीक है? Have you heard about this? तो छोटे बच्चों के अंदर ये जो तालू होता है, इट इज वेरी सॉफ्ट पार्ट. तो यू कैन, यहाँ पे आप पढ़ सकते हो, डू यू नो मे पार्ट. इफ देयर इज अ न्यू बॉर्न इन अ फैमिली, यू आर टोल्ड नॉट टू टच द हेड एज इट इज स्टिल सॉफ्ट. आपको पता है क्यों? देयर आर सिक्स सॉफ्ट स्पॉट्स विच आर कॉल्ड एज अ फॉन्टेनल्स. वो तालू को इंग्लिश में या मेडिकल टर्म में फॉन्टेनल्स कहा जाता है. ठीक है, तालू इज कॉल्ड एज अ फॉन्टेनल्स इन द क्रेनियल बोन.
ये जो तालु है, क्योंकि देखो अब ये जो है ना, ये सूचर्स जो है ना, इसके बीच में गैप होता है ये बच्चों के, ये जो ए और बी जो सूचर है ना, इसके बीच में जो जुड़ा है ना, ये जुड़ा नहीं रहता पूरी तरह से इन अ न्यू बॉर्न बेबी, तो उसी को हम तालु बोलते हैं या फिर फॉन्टेलेस बोलते हैं। फिर आप बोलोगे कि ऐसे क्यों नहीं जुड़ा रहता है, तो सबसे पहला रीजन ये है कि ब्रेन जो है अंदर का, जितना बड़ा आपका बचपन में था उतना ही बड़ा ब्रेन रहता है क्या? नहीं, ब्रेन बढ़ता है ना आपका, 6 साल तक ब्रेन बढ़ता है, तो ब्रेन बढ़ने को जगह चाहिए। अगर ये बॉक्स पूरी तरह से बंद हो जाएगा पहले से ही, तो ब्रेन बढ़ेगा कैसे? इसके लिए ये जो सूचर्स होते हैं, हाँ, न्यूबॉर्न बेबी में जो सूचर्स होते हैं ना, ये थोड़े दूर दूर होते हैं। जैसे जैसे बच्चा बड़ा होते जाएगा, जैसे जैसे उसको कैल्शियम मिलते जाएगा मदर के मिल्क से, ये ऑसिफाइड होने लगेंगे। ऑसिफाइड मतलब धीरे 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 जुड़ने लगेंगे, और फिर वो तालु धीरे धीरे 2 साल में पूरी तरह से ऑसिफाइड हो जाता है। ऑसिफाइड मतलब वो सूचर पूरे बंद होने लगते हैं धीरे धीरे, ठीक है। 2 साल की उम्र में सूचर्स पूरे ऑसिफाइड हो जाते हैं। ऑसिफिकेशन का मतलब होता है कि कैल्शियम मिलते ही वो जुड़ जाते हैं। तो फॉन्टेलेस का एक काम है कि ब्रेन डेवलपमेंट में मदद करता है, और दूसरा काम है फॉन्टेलेस का, हाँ, क्या काम है, क्यों ये सूचर्स ऐसे अलग अलग होते हैं? क्योंकि ड्यूरिंग नॉर्मल चाइल्ड बर्थ, नॉर्मल डिलीवरी के टाइम पे ये सूचर्स अगर जुड़े हुए रहेंगे तो नॉर्मल डिलीवरी में बहुत ज्यादा डिफिकल्टीज आएगी, इसके लिए सूचर्स जुड़े हुए नहीं रहते, वो भी एक कारण है। यू कैन सी ओवर हियर, सो देयर आर 6 सॉफ्ट स्पॉट्स व्हिच आर कॉल्ड एज अ फॉन्टेलेस इन अ क्रैनियल बोन। इवेंचुअली दे गेट ऑसिफाइड एट द एज ऑफ 2, धीरे धीरे वो ऑसिफाइड हो जाते हैं। फॉन्टेलेस प्रोवाइड सम फ्लेक्सिबिलिटी टू स्कल ड्यूरिंग द बर्थ, नॉर्मल चाइल्ड बर्थ, एंड रैपिड ग्रोथ ऑफ ब्रेन ड्यूरिंग इन्फेंसिंग। Is that clear? Now, one more point I just wanted to say. In forensic science, you must have heard about the forensic science. Yes? Forensic science में ये ossification को देखकर हम उम्र का पता कर सकते हैं। मतलब जितना ज्यादा ये ossified है, जितना ज्यादा ये compact है, जितना ज्यादा ये अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है, उतना ज्यादा उम्र होता है इंसान का। मतलब अगर आप 15 साल के बच्चों को देखोगे स्कल का ये सूचर्स, तो वो सूचर्स में थोड़ा थोड़ा गैप दिख सकता है, मतलब रहेंगे ऑसिफाइड। बट वही अगर आप कोई 60 साल के इंसान का अगर आप सूचर्स देखोगे तो वो हाईली ऑसिफाइड रहेंगे। तो मतलब क्या है, हम फॉरेंसिक साइंस में ये सूचर्स को देखकर भी हम एस्टिमेट एज पता कर सकते हैं। जितना यंग एज रहेगा उतना कम ऑसिफिकेशन होगा, और जितना ज्यादा एज होगा उतना ज्यादा ऑसिफिकेशन होगा। ये सारे बोन्स मैंने आपको बता दिए हैं, दिखा भी दिए हैं। सो फेशियल बोन्स का हमने सब देखा है, हाइओइड बोन भी देखा हमने, ठीक है, ओके। अभी देखो सम इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। अभी आपने लॉकडाउन में तो बहुत ज्यादा सुशांत सिंह का सुना ही होगा, है ना। इफ अ पुलिस सस्पेक्ट स्ट्रैंगुलेशन, स्ट्रैंगुलेशन मतलब कोई लटक गया है, दे केयरफुली इंस्पेक्ट द हाइओइड बोन। क्या देखते हैं पुलिस लोग, ये हाइओइड बोन को ही देखते हैं, हाइओइड बोन को, ठीक है। एंड कार्टिलेज ऑफ द लिंग्स, दीज गेट फ्रैक्चर्ड ड्यूरिंग स्ट्रैंगुलेशन। स्ट्रैंगुलेशन मतलब अगर कोई लटक के मरा है तो उसको हम स्ट्रैंगुलेशन बोलते हैं। सुसाइड किया है, पर सुसाइड कैसा, अपने आप को फांसी लगा के। Various such investigation are done in case of the suspicious death of an individual where ossification of sutures in skull, pelvic girdle are examined. एक बार ये पढ़ो, ठीक है? और ये सब कहाँ पर यूज होता है? Forensic science में ही इस्तेमाल होता है उसका। तो you can just see the next part also, ear ossicles भी आप यहाँ पे फोटो देख सकते हो। Is that clear? तो आपने ear ossicles भी देखा। We have seen the vertebral column. मैंने आपको बताया था कि actually 33 vertebrae हैं, but fused होने के बाद कितने होते हैं? 26 होते हैं, ठीक है।
तो वी हैव सीन ऑल दिस वर्टिब्रल कॉलम्स ऑल्सो, हमने मैंने आपको उसका भी फोटो भी दिखाया, डायग्राम भी दिखाया. यस नाउ टिपिकल वर्टिब्रे. अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको मैं ज्यादा बताना चाहूंगी दिस पार्ट में, क्योंकि आपका टेक्स्ट बुक में इसको पूरा इलैबोरेटेड दिया है. सो आई विल एक्सप्लेन यू वंस अगेन ऑल दिस पार्ट. तो बाय द सिंपल डायग्राम यू कैन अंडरस्टैंड ऑल द पार्ट्स. एक बार ये फर्स्ट डायग्राम पे देखो और फिर हम ये लिखे हुए पार्ट पे आते हैं. देखो ये बीच वाला पार्ट क्या है, बीच वाला पार्ट को मैंने क्या बताया था, न्यूरल केनाल है ना, न्यूरल केनाल जिसको हम वर्टिब्रल फोरामेन भी कह सकते हैं. बीच का होल जहां से अपना स्पाइनल कॉर्ड जाता है, ठीक है. अब ये ट्रांसवर्स है, ये ऐसे हम कोई हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करते हैं तो उसको हम ट्रांसवर्स बोलते हैं ना, आपने बोला टीएस. टीएस का मतलब भी क्या होता है, ट्रांसवर्स सेक्शन. तो टी का मतलब है ट्रांसवर्स, मतलब हॉरिजॉन्टल. तो देखो हॉरिजॉन्टल जो प्रोसेस बाहर आता है उसको बोला जाता है ट्रांसवर्स प्रोसेस. जो ऊपर की तरफ एक प्रोसेस बाहर आ रहा है उसको हम क्या बोलेंगे, स्पाइनस प्रोसेस. ये सारे टर्म्स है ना सबके लिए कॉमन है. क्या क्या पढ़ा आपने, बीच के होल को न्यूरल केनाल या फिर वर्टिब्रल कॉलम. जो साइड में जो प्रोसेस, प्रोसेस का मतलब होता है आउटग्रोथ, जो आउटग्रोथ आ रहा है उसको हम बोलेंगे ट्रांसवर्स प्रोसेस. जो ऊपर की तरफ आउटग्रोथ है उसको क्या बोलेंगे, स्पाइनस प्रोसेस, ठीक है. नेक्स्ट ये जो है ये वाला हिस्सा को क्या बोलते हैं, बॉडी. बॉडी नहीं बोल के सेंट्रम भी बोल सकते हैं. यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक है, एस ई सी ई एन होता है, एम नहीं होता है, सी ई एन. सेंट्रम, सेंट्रम नहीं होता है, इट्स अ स्पेलिंग मिस्टेक, प्लीज डू द करेक्शन. सेंट्रम इज द बॉडी, ये वाला फ्लैट पार्ट, ठीक है. नेक्स्ट तो ट्रांसवर्स प्रोसेस के जो नीचे वाला हिस्सा है, ट्रांसवर्स प्रोसेस के जो नीचे वाला हिस्सा है उसको हम पेडिसिल बोलते हैं, और ट्रांसवर्स प्रोसेस के जो ऊपर वाला हिस्सा है उसको हम लैमिना बोलते हैं. तो लैमिना, ट्रांसवर्स प्रोसेस, पेडिसिल, ये तीनों को मिला के न्यूरल आर्क बोला जाता है. क्या बताया मैंने, लैमेला, लैमिना, ट्रांसवर्स प्रोसेस, पेडिसिल, ये तीनों को मिला के हम क्या बोलते हैं, न्यूरल आर्क कहते हैं, ठीक है. तो ये हो गया ऐसा. अब ये साइड व्यू देखो, साइड व्यू से भी आप कैसे देखोगे, साइड व्यू से ये वाला सेंट्रम इधर आ गया, ये वाला पेडिसिल है, ये लैमेला है, ये ट्रांसवर्स प्रोसेस है, ये स्पाइनल प्रोसेस है, यस, और बीच का वो होल है. गॉट इट ऑल ऑफ यू, यस, ओके. Now each vertebrae, अभी लिखे हुए पार्ट पे आते हैं, वही चीज है. Each vertebrae has a prominent central body. Central body को हम क्या बोलते हैं, centrum. Underline all of you. Centrum. हमारा जो vertebrae है वो amphiplatian है. Yes, amphiplatian. Amphiplatian का मतलब है कि सब vertebrae अलग अलग दिखते हैं, मतलब सर्वाइकल अलग अलग दिखता है, थोरासिक अलग दिखता है, लंबर अलग दिखता है, इसलिए हम एम्फीप्लैटियन है. ओके, नेक्स्ट, हमारे सेंट्रम के आजू बाजू में क्या प्रेजेंट है, न्यूरल आर्क. न्यूरल आर्क में कौन कौन सी चीजें आती हैं, लैमिना, ट्रांसवर्स प्रोसेस, पेडेसिल, ठीक है. फिर हमने क्या पढ़ा कि बीच में, सेंटर में एक कैविटी होती है जिसको क्या बोला जाता है, वर्टिब्रल फोरामन, या फिर उसको न्यूरल केनाल भी कहा जाता है. सो अंडरलाइन. फिर हमने क्या पढ़ा, वी हैव लर्न द स्पाइनस प्रोसेस. स्पाइनस प्रोसेस जो ऊपर वाला है ना, ये वाला हिस्सा, ये ब्लैक वाला जो ट्रायंगल है, इसको क्या बोलते हैं, स्पाइनस प्रोसेस. स्पाइनस प्रोसेस को आप न्यूरल स्पाइन भी कह सकते हो. ठीक है, न्यूरल आर्क के ऊपर और नीचे जाइगोपोफाइसेस होता है. अभी देखो ये वाला न्यूरल आर्क है, ये वाला जाइगोपोफाइसेस होते हैं.
तो ऊपर वाले को हम बोलेंगे सुपीरियर जाएगा अपोफाइसिस और नीचे वाले को बोलेंगे पोस्टीरियर जाएगा अपोफाइसिस या फिर इंफीरियर जाएगा अपोफाइसिस भी कहते हैं। ठीक है, देन फिर हमने ट्रांसवर्स प्रोसेस पढ़ा। वेरी क्लियर टू ऑल ऑफ यू? ठीक है, तो कोई भी वर्टिब्रल कॉलम में क्या क्या स्ट्रक्चर्स आपने देखा वापस रिपीट करो। बीच के होल को क्या बोलते हैं? चलो मेरे को कोई तो भी अनम्यूट करके फटाफट बताएंगे। लेट मी सी वेदर यू हैव अंडरस्टूड। सेंट्रम, न्यूरल कैनल। हाँ, बीच के जो होल है, बीच का जो होल जहां से स्पाइनल कॉर्ड जाता है उसको क्या बोलते हैं? अनम्यूट करो फटाफट। बीच का जो होल है जहां से स्पाइनल कॉर्ड जाता, सॉरी यस, जहां से स्पाइनल कॉर्ड जाता है उसको क्या बोलते हैं बीच के होल को? न्यूरल कैनाल या फिर वर्टिब्रल फोरामेन। ठीक है, न्यूरल कैनाल बोलो या फिर वर्टिब्रल फोरामेन बोलो। ठीक है, अच्छा, वर्टिब्रल फोरामेन या न्यूरल कैनाल के बाजू में एक फ्लैट स्ट्रक्चर है, वो फ्लैट स्ट्रक्चर को क्या बोला जाता है? फ्लैट स्ट्रक्चर, फ्लैट फ्लैट स्ट्रक्चर को क्या बोला जाएगा? सेंट्रम या फिर बॉडी। बॉडी, ठीक है। अच्छा, ये हमारा जो वर्टिब्रे है उसके आजू बाजू में जो प्रोसेस बाहर आता है उसको क्या बोला जाता है? उसके कान। अभी अभी आप इसको कैसे इमेजिन करोगे? अभी सिंपल के लिए ना, जस्ट इमेजिन हिम लाइक अ फेस, एक फेस का इमेजिन करो कि ऊपर इसने एक टोपी पहनी है, वो टोपी का नाम क्या है? स्पाइनस प्लेक्सस या न्यूरल स्पाइन भी कहते हैं। वेरी गुड बेटा, जो इसकी टोपी है ये कोई बच्चा है, जस्ट इमेजिन एक कार्टून है। हाँ, ऊपर का जो ऊपर की टोपी है उसकी जो ना, दैट इज अ न्यूरल स्पाइन बोलो या स्पाइनस प्रोसेस बोलो। हाँ, फिर ये पूरा हिस्सा जो है उसका न्यूरल आर्क है। आर्क का मतलब क्या होता है बेटा? अगेन आउटग्रोथ, दैट इज कॉल्ड एज अ आर्क। तो कान के ऊपर का जो आंख बना है, आंख किससे बना है? लैमिने से। इसके कान कैसे है? लंबे लंबे कान है, तो ट्रांसवर्स प्रोसेस। कान के नीचे वाला हिस्सा है स्पेडिसिल और बीच में एक बड़ा सा होल है, उसका बड़ा सा पेट है, तो उसको क्या बोलते हैं? न्यूरल कैनाल। एंड अ बड़ा सा माउथ इज अ सेंट्रम। ऐसे कुछ याद करोगे तो ही हो पाएगा। ठीक है, ओके। फिर और क्या हमने पढ़ा? जाइगापोफाइसिस, मतलब ये न्यूरल आर्क के पास ऊपर, ये जो ऊपर का हिस्सा होता है इसको पूरा हम बोलते हैं सुपीरियर जाइगापोफाइसिस। जब आप इसको उल्टा करके देखोगे तो नीचे के हिस्से को हम क्या बोलेंगे? इंफीरियर जाइगापोफाइसिस। ऊपर वाला हिस्सा सुपीरियर, नीचे वाला हिस्सा इंफीरियर, तो ऊपर वाले को सुपीरियर जाइगापोफाइसिस, नीचे वाले हिस्से को इंफीरियर जाइगापोफाइसिस। बस इतना ही स्ट्रक्चर पढ़ना था, समझ में आया? अब ये सारे स्ट्रक्चर को ध्यान में रखते हुए अब आप मुझे ये वाले डायग्राम में बताओ कि मैंने आपको बताया कि कोई भी वर्टिब्रे ऐसा दिखना चाहिए। अब ये जो पहला वाला आपको वर्टिब्रे नजर आ रहा है, अब आपको अगर ये चीजें समझ में आ गई ना, तो आप कोई भी वर्टिब्रे को आसानी से डिस्क्राइब कर पाओगे। तो देखो, अभी फॉर एग्जाम्पल मैं बता रही हूँ कि ये वाला आपको मैंने एक वर्टिब्रे दे दिया, तो इसमें आपको क्या क्या चीजें नजर आ रही है बेटा? आपको बहुत बड़ा सा क्या नजर आ रहा है? न्यूरल कैनाल। न्यूरल कैनाल बहुत ही बड़ा है। फिर आपको क्या नजर आ रहा है? ये जो उसकी टोपी है, उसकी टोपी तो नहीं के बराबर ही है, तो स्पाइनस प्रोसेस इज रिड्यूस्ड। समझा? इसकी टोपी है क्या इतनी पॉइंटेड ऊपर जैसी? अब अच्छा, ओके, तो क्या है ये? इसका हम क्या बोल सकते हैं कि ये जो वर्टिब्रे मैडम आप मुझे दिखा रहे हो, इसका सेंट्रम तो काफी बड़ा है और इसमें क्या कमी है? इसका स्पाइनस प्रोसेस बहुत ही रिड्यूस्ड है। व्हाट अबाउट सेंट्रम? सेंट्रम भी रिड्यूस्ड है, सेंट्रम भी नहीं के बराबर है ना? ट्रांसवर्स प्रोसेस है क्या? हाँ, ट्रांसवर्स प्रोसेस है, इसके पास कान है। ठीक है, अब ऐसा वर्टिब्रे जिसका स्पाइनस प्रोसेस भी रिड्यूस्ड है, जिसका सेंट्रम भी रिड्यूस्ड है, पर जबकि न्यूरल कैनाल काफी बड़ा है, ऐसा वाला जो वर्टिब्रे है जो अलग सा दिखता है, उसका नाम है एटलास वर्टिब्रे। समझ में आया? विच इज द फर्स्ट वर्टिब्रे? एटलास वर्टिब्रे इज द फर्स्ट सर्वाइकल वर्टिब्रे। ठीक है,
यस, इसमें ट्रांसवर्स प्रोसेस है पर क्या नहीं है, तो सेंट्रम एंड स्पाइनस प्रोसेस डज नॉट हैव, अंडरलाइन ऑल ऑफ यू, इट डज नॉट हैव सेंट्रम एंड द स्पाइनस प्रोसेस, ऑल ऑफ यू अंडरलाइन, is it does not have centrum and the spinous process, बाकी का सब normal सा है. अच्छा, अब ये last point भी मैं आपको बताऊंगी और फिर मैं stop करूंगी. It has facet for occipital condyle का ये, and the first vertebrae forms a yes joint. अब देखो वो जो skull का ये वाला, आप पहले नजर देखो, इस पे नजर डालो, ये क्या है, फैसेट. फैसेट मतलब जिसपे कोई चीज जुड़ जाता है उसको हम फैसेट बोलते हैं. फैसेट विथ ऑसिपिटल कॉन्डाइल मतलब हमारे स्कल में जो दो उठा हुआ स्ट्रक्चर था ना, याद है आपको, देखो ये हमारे स्कल के पीछे में जो उठा हुआ स्ट्रक्चर था पीछे के साइड में, वो इसके ऊपर आकर बैठता है, इसके ऊपर आके बैठता है क्योंकि ये फर्स्ट सर्वाइकल वर्टिब्रे है. तो जो हमारा स्कल है वो इसके ऊपर बैठ के ऐसे हिल सकता है, और वो ऐसा हिलता है कि हम जिसके कारण यस बोल पाते हैं. आप अपने मुंडी को हिलाओ ऊपर से नीचे, तो आप जो अपनी मुंडी को हिला पा रहे हो ऊपर से नीचे, वो किसके कारण हिल पा रहा है, इट इज बिकॉज ऑफ दिस आर्टिकुलेशन विद द ऑसिपिटल कॉन्डाइल एंड द फर्स्ट सर्वाइकल वर्टिब्रे, एंड देयरफॉर इट इज फॉर्मिंग द यस जॉइंट. यस जॉइंट, ठीक है, यस मतलब आप अपना नॉड कर सकते हो, हेड यस बोल सकते हो. इज दैट वेरी क्लियर टू ऑल ऑफ यू? यस. चलो अभी मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपको नो जॉइंट बताऊंगी, दैट इज द एक्सिस वर्टिब्रे. ठीक है, वी विल स्टॉप नाउ, आई थिंक सो टाइम हो गया है. यस, सो प्लीज इतना पढ़ के रखो, कुछ डाउट रहेगा तो यू कैन आस्क मी इन द नेक्स्ट क्लास. ठीक है. Yes, ma'am.